मनीष कुमार खोका साहित्य लेखन का वो उभरता हुआ सितारा है जिन पर आज हम सभी गर्व महसूस करते हैं। इनका जन्म 25 मई 1991 को सिरसा शहर में हुआ। इनका बचपन से ही राष्ट्रीय सेवा संघ से जुड़ाव रहा और साथ ही राष्ट्रीय सेवा संघ साहित्य का भी इनके जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ा। इनका व्यक्तित्व तो बेहद ही शांत और आकर्षक रहा है। इन्होंने 9वीं कक्षा के दौरान अपनी पहली साहित्य रचना मैं जीवन भर कलम चलाता रहूं नामक लिखी, परंतु धीरे धीरे इनका झुकाव संगीत की ओर बढ़ता गया। ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के दौरान इन्होंने भजन और संगीतमयी कविताएं लिखनी प्रारंभ कर दी। इनके भजन मुख्यतः सालासर धाम, तीज त्योहारों आदि पर आधारित रहे हैं। वर्ष 2009 में सिरसा के सांध्या समाचार पत्र समर घोष में इनकी रचना चुनाव पहली बार प्रकाशित हुई। उस दौरान इन्होंने महंगाई, भ्रष्टाचार आदि के खिलाफ भी कई रचनाएं लिखी, उनमें से कुछ प्रकृति, बाल्यावस्था एवं तीज त्योहारों पर भी आधारित रही। बारहवीं कक्षा के बाद जब इन्होंने स्नातक की पढ़ाई शुरू की, उस दौरान भी इनका जुड़ाव संगीत से रहा। इन्होंने अपना पसंदीदा विषय भी संगीत और मनोविज्ञान रखा। कॉलेज स्तर पर आयोजित एक कार्यक्रम प्रतिभा खोज में इन्हें कविता गायन का मौका मिला और इन्होंने कविता गायन में प्रथम स्थान प्राप्त किया। इसी आधार पर इनका दूसरे कॉलेज में कविता गायन के लिए सिलेक्शन हुआ और वहां हरियाणा लेखिका मंच की ओर से इन्हें सम्मानित किया गया। विश्वविद्यालय में आयोजित होने वाले युवा महोत्सव एवं प्रतिभा खोज जैसे कार्यक्रमों में महंगाई एवं भ्रष्टाचार जैसी कविता सुनाकर मनीष कुमार ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। मनीष कुमार की आर्थिक परिस्थितियां कमजोर होने के कारण ये अपनी संगीत शिक्षा को आगे नहीं बढ़ा पाए और इसी वजह से इन्हें स्नातकोत्तर की पढ़ाई के लिए भी अपना विषय मनोविज्ञान चुनना पड़ा। वर्ष 2014 में इन्होंने स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी की और साथ ही कविता लेखन भी करते रहे। उसी दौरान की एक कविता शायद एक भारत ऐसा हो को पाठकों की काफी सराहना मिली। वर्ष 2014 में ही इनकी मां को कैंसर जैसी गंभीर बीमारी ने घेर लिया। समय अपनी मां एवं परिवार को सहारा देने के लिए मनीष कुमार ने विश्वविद्यालय में ही छोटी सी नौकरी शुरू की और साथ ही कविता लेखन भी करते रहे। इस दौरान इन्होंने नशा मौत का खेल, प्रदूषण, सार समाचार, होली, नववर्ष, नूतन वर्ष, स्वच्छता संदेश, सोच बदलो समाज बदलेगा, स्वच्छ हरियाणा एक कदम और सफाई का संदेश इत्यादि कविताएं लिखी। वर्ष 2016 में इनकी मां का स्वर्गवास हो गया। लेकिन इन्होंने हौसला न हारकर अपनी कविता रचना जारी रखी और मोदी जी से प्रेरित होकर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और स्वच्छ भारत अभियान पर भी अनेकों रचनाएं लिखी। मनीष कुमार अब तक लगभग 100 कविता रचनाएं, 50 भजन लिख चुके हैं। साथ ही साथ संगीत कला में स्नातकोत्तर एवं उर्दू भाषा में डिप्लोमा भी दूरवर्ती माध्यम से किया है ताकि इनकी रचनाएं संगीतमयी बन सकें। आज इनकी पहचान राजनीतिक कवि के तौर पर अधिक है, लेकिन इनकी इच्छा है कि ये इस दायरे से बाहर निकलकर समाज और अन्य विषयों पर भी रचनाएं उकेर सकें। मेरे भारतीयों, आओ हम मोदी जी के साथ ईमानदारी की मुहिम पर चलते हुए आर्थिक क्रांति में अपना योगदान देकर मिसाल कायम करें। समक्ष आपके कविता, काले धन से जंग, काले धन से छिड़ी है जंग, चलना है मोदी जी संग, हमें चलना है मोदी जी संग,
बेईमान को कर दिया नंग, ईमानदार में जागी है उमंग, गरीब में खुशियों की तरंग, विषव हुआ है देख के दंग, कैशलेश का चढ़ा है रंग, काले धन से छिड़ी है जंग, चलना है मोदी जी संग, हमें चलना है मोदी जी संग। अब जाग उठा भारत सारा, अब जाग उठा भारत सारा, 50 दिन कदारों में खड़ा भारत, काले धन से लड़ रहा है जंग, हमें चलना है मोदी जी संग, हमें चलना है मोदी जी संग। नोटबंदी को हथियार बनाकर संसद की मर्यादा की है जिसने भंग, वो है देश के विकास से तंग, वो है देश के विकास से तंग। अब राष्ट्र को समर्पित हो एक एक अंग, काले धन से छिड़ी है जंग, चलना है मोदी जी संग, हमें चलना है मोदी जी संग। अब चल पड़ा भारत सारा मोदी जी के संग, है काले धन से जंग, है काले धन से जंग। भारत माता की जय। बंद करो अखिलेश की गुंडागर्दी, माया का जंगल राज, राहुल गांधी को चिंता यारो, कब पहनूंगा पीएम का ताज। ये सारा भारत करता है मोदी जी तुम पर नाज, सवारने आया है मोदी ही यूपी के बिगड़े काज। बच्चा बूढ़ा नौजवान मग यूपी में स्वराज, बच्चा बूढ़ा नौजवान मग यूपी में स्वराज, मिटाने आया है मोदी गुंडागर्दी जंगल राज, मिटाने आया है मोदी गुंडागर्दी जंगल राज। मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान, मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान। पानी बिजली को तरसे ये बोली भाली जनता, कर्ज में डूबा जमींदार ना कोई किसी को चिंता, कर्ज में डूबा जमींदार ना कोई किसी को चिंता। घोटालों की परतों से अब खुलेंगे सारे राज, सवारने आया है मोदी यूपी के बिगड़े काज, सवारने आया है मोदी यूपी के बिगड़े काज। मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान, मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान। हर हाथ को काम मिले बहु बेटी को सम्मान, हर हाथ को काम मिले बहु बेटी को सम्मान। शिक्षा पूछे हर तबके गरीब का हो उत्थान, शिक्षा पूछे हर तबके गरीब का हो उत्थान। बचाने आया है मोदी माँ बहू बेटी की लाज, सवारने आया है मोदी यूपी के बिगड़े काज, सवारने आया है मोदी यूपी के बिगड़े काज। मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान, मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान। रोटी कपड़ा और मिले गरीबों को मकान, रोटी कपड़ा और मिले गरीबों को मकान। मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान, मोदी है देश की जान हवाले तेरे हिंदुस्तान। और इसी के साथ हम इनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं, और ये इसी तरह समाज को सकारात्मक सोच प्रदान करने वाली कविताएं देते रहें।